अरे बाप रे। तो दोस्तों, इस लड़के के पैरों पर बहुत खतरनाक वायरस फैल जाता है, जिसके बाद लड़का रोते रोते डॉक्टर के पास जाता है। जब डॉक्टर इस वायरस को देखता है तो वो तुरंत उल्टी कर देता है। अब डॉक्टर इसका इलाज किस प्रकार करेंगे, आइए 3D एनिमेशन के द्वारा समझते हैं। लेकिन वो देखने से पहले आप लोग पानी और शराब में से किसको पीना पसंद करोगे? पानी को पसंद करने वाले इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना याद रहे। ये काम वही करेगा जो पानी पीता हो, कोई शराब पीने वाला बेवड़ा नहीं। कृपया बेवड़े इस वीडियो से दूर रहे। सबसे पहले डॉक्टर वायरस पर आयोडीन लिक्विड लगाते हैं, फिर एक कीटनाशक स्प्रे वायरस के कीड़ों के ऊपर मारते हैं और फिर डॉक्टर एक चिमटी की मदद से कीड़ों को एक एक करके पकड़कर निकाल देते हैं। उसके बाद मेडिकल कटर से फोड़ों को फोड़कर मेवाज को बहा देते हैं। फिर डॉक्टर एक बहुत ही असरदार दवाई पूरे पैर पर लगाकर पट्टी कर देते हैं और कुछ समय बाद लड़के के पैर ठीक हो जाते हैं।